हेलो एवरीवन। तो चलिए आज हम जिंजर बॉल्स बनाएंगे। ये जिंजर बॉल्स बहुत ही इजी है बनाना और बहुत टेस्टी बनती है। सर्दी जुकाम में तो ये बहुत फ़ायदा करती है। तो चलिए हमारे चैनल फूडी फौज किचन में आपका स्वागत है। हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हमने यहाँ पर जिंजर बॉल्स बनाने के लिए 150 ग्राम अदरक, 1 कप गुड़ ले लिया है। अदरक को मैंने साफ़ करके बारीक कट कर लिया है और अब इसको एक हम मिक्सर जार में डालकर इसका पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए इसका पेस्ट बनकर रेडी हो गया है। तो इसे हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अब हम गैस पर एक पैन रखेंगे और इस पैन में हम जिंजर पेस्ट को डालकर रोस्ट कर लेंगे। इसमें हम घी तेल कुछ नहीं डालेंगे, इसको हम ड्राई रोस्ट करेंगे। तो ये देखिए जिंजर रोस्ट हो गया है। तो अब इसे हम एक बोल में निकाल लेंगे। तो अब हम पैन में 1 कप गुड़ डालेंगे और इसमें बहुत थोड़ा सा पानी डालेंगे मेल्ट होने के लिए। तो अब हम इसकी चाशनी बना लेंगे। तो चाशनी हमारी बनकर रेडी हो गई है। अब इसमें हम रोस्ट किया हुआ जिंजर अदरक का पेस्ट रोस्ट किया हुआ ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को स्लो रखेंगे और अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो इसमें हम हाफ टी स्पून ब्लैक सॉल्ट ऐड करेंगे, 1 टीस्पून रोस्टेड जीरा पाउडर, 1/4 टीस्पून ब्लैक पेपर, 1 टीस्पून चाट मसाला ऐड करेंगे और इन सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे थोड़ा सा हम और पका लेंगे। तो ये देखिए हमारा पेस्ट बनकर रेडी हो गया है, चाशनी बनकर रेडी हो गई। तो इसे अब हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे ठंडा होने के लिए। अभी चाशनी गर्म बहुत है तो इसे हम एक स्पून से चलाकर थोड़ा ठंडा कर लेंगे। तो ये देखिए ठंडा हो गया। तो अब हम इसके बॉल्स बना लेंगे। तो हम पहले हाथ में थोड़ा सा घी लगा लेंगे, थोड़ा सा लेकर बैटर हम इसकी एक छोटी सी बॉल बना लेंगे और हम पिसी हुई शुगर की इसकी कोटिंग कर लेंगे। और ये देखिए हमारी जिंजर बॉल्स बनकर रेडी हो गई है। इसे एक बार आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, बहुत टेस्टी बनती है और बहुत जल्दी बनकर ये रेडी हो जाती है।